हेलो एवरीबॉडी। 80% पेरेंट्स का ये सवाल तो लाजमी होता है कि क्या हम बच्चे को, अपने बेबी को खांसी में दही का इस्तेमाल करवा सकते हैं? क्योंकि दही को अगर खांसी में इस्तेमाल किया जाएगा, उस बच्चे को खिलाया जाएगा, बेबी को खिलाया जाएगा, तो मजीद खांसी बढ़ जाएगी। नहीं जी, ये सिर्फ मिथ है, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, दही के खिलाने के फायदे ही हैं। उसमें आपको कैल्शियम मिलता है, विटामिन डी मिलता है, जिंक मिलता है, प्रोबायोटिक्स मिलते हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स मिलते हैं। तो अल्लाह की नेमत है। जब तक डॉक्टर आपको मना ना करे, तो जब तक आप इस किस्म की चीज़ें बिल्कुल अपने बच्चों के साथ ना करें। बस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बच्चे को खांसी हो या मौसम चेंज हो रहा हो, सर्दी हो, अपने बच्चों को, अपने बेबीज को दही खिला सकते हैं।